धर्म की नगरी काशी में बटुक भैरव का एक ऐसा दरबार है जहां श्री बटुक भैरव एक साथ सात्विक, राजसी और तामसी तीनों रूपों में विराजते हैं। मान्यता है कि शरद ऋतु के विशेष दिन में बाबा का त्रिगुणात्मक श्रृंगार किया जाता और सुबह बाल बटुक के रूप में शिव को टॉफी, बिस्कुट, फल लगाया जाता है। दोपहर को राजसी रूप में महादेव को चावल, दाल, रोटी, सब्जी भोग लगाया जाता है और शाम को बाबा की महाआरती के बाद महादेव को भैरव रूप में मटन करी, चिकन करी, मछली करी, आमलेट के साथ मदिरा का भोग लगाया जाता है। इतना ही नहीं, बाबा को प्रसन्न करने के लिए शराब से नहलाया भी जाता है। वहीं मंदिर के महंत विजयपुरी ने बताया कि दुनिया का ये अद्भुत दरबार है जहां श्री बटुक भैरव तीनों रूपों में विराजते हैं। श्री बटुक भैरव का अलौकिक रूप संध्या बाद भैरव रूप में होता है। आज बाबा का शरद ऋतु का त्रिगुणात्मक श्रृंगार है। जैसे भैरव का, बटुक भैरव का त्रिगुणात्मक सात्विक, राजसी और तामसी। सात्विक में सुबह बाबा का पंचामृत और श्वेत पुष्प फलों से बाबा का विशेष श्रृंगार हुआ और अभिषेक हुआ प्रभु का सुबह ब्रह्म मुहूर्त में। उसके तत्पश्चात शाम को बाबा का राजसी श्रृंगार हुआ और राजसी श्रृंगार में बाबा स्वर्ण आभूषणों से उनको सजाया गया और बाबा का व्यंजनों से राजसी व्यंजनों से भोग लगा, 56 भोग। और तत्पश्चात रात्रि में महातांत्रिक पूजा रात्रि में प्रारंभ होगा और शाम को रुद्र बटुक यज्ञ प्रारंभ हुआ है। आज के दर्शन पूजन से क्या मान्यताएं होती हैं, क्या फल मिलते हैं श्रद्धालुओं को? आज के दर्शन करने से जो प्राणी सात्विक है या तमोगुणी है, कोई रूप हो, विचार का हो, वो बाबा का दर्शन अगर करता है तो उसको आर्थिक, शारीरिक, मानसिक किसी तरह का कष्ट से निवारण होता है उसका। और किसी तरह का राहु से भी ग्रसित है, अगर शनि से परेशान है, ग्रहों से भी अगर परेशान है व्यक्ति, तो आज के दर्शन करने से उसके ग्रह के कष्ट का निवारण होता है। आपको बता दें कि काशी को धर्म की नगरी कहा जाता है और धर्म के अनुसार जो भी काशी में बाबा के दरबार में आता है उसके सभी दुख, कष्ट दूर हो जाते हैं और लोगों की भी आस्था काशी में देखते ही बनती है। महादेव के जयकारे के साथ सुबह की शुरुआत और शाम को गंगा आरती से पूरा शहर जगमय हो उठता है। पंजाब केसरी टीवी के लिए वाराणसी से विपिन मिश्रा की रिपोर्ट।